अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं जनाब। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से हैं। आज मैं आपके साथ एक नए व्लॉग के साथ आज मैं आपको अपने गांव के पुराने घर 100 साल पुराने घर दिखाता हूँ। तो अभी मैं जा रहा हूँ उनकी तरफ। तो यहाँ पे मकई भी है, आस्ता आस्ता चलना पड़ रहा है, रास्ता इतना नहीं है। ये अभी आपको मैं दिखाता हूँ यहाँ के पुराने घर जो 100 साल पुराने हैं, जिनके ऊपर लकड़ी की छत अभी भी लगी हुई है। तो अभी मैं जा रहा हूँ। ये देखिए यहाँ पे खेत हैं, ये मकई लगी हुई है लोगों की। और ये वो पुराना घर है 100 साल पुराने, जो कदीम। आज भी यहाँ पे एक फैमिली रह रही है। तो अंदर से तो मैं नहीं दिखा सकता क्योंकि फैमिली है, लेकिन बाहर से मैं आपको दिखाऊंगा ये कैसे होते हैं। ये देखें, बहुत पुराने 100 साल से भी ऊपर का है, बता रहे हैं पुराने लोग। भी मैं आपको बताता हूँ ये सारा। दूसरा भी मैं आपको दिखाता हूँ, बैक साइड से भी इसका मैं आपको सारा दिखाता हूँ कैसा है। यहाँ से रास्ता ही नहीं है, तो अभी मैं दूसरी साइड से जा रहा हूँ। आपको मैं ये सारा दिखाता हूँ पुराने मकान कैसे होते थे। पुराने लोग कहते हैं हमारे ना कि इनमें पहले पहले 3 से 4 फैमिलियाँ रहती थी यहाँ पे। ये अभी मैं जा रहा हूँ, पाँव को भी लगी हुई है मेरे, तो आस्ता आस्ता चलना पड़ता है। ये देखे चेक करें, पत्थर आया हुआ था पाँव पे। ये चेक करें, ये पुराने घर हैं हमारे इधर के तावड़ के। यही 2 घर रह गए हैं अभी यहाँ पे। इसके अलावा पुराने घर सारे गिरा के नए बनाए हुए हैं। ये 2 घर रह गए। ये चेक कर, ये आपको मैं दिखाता हूँ सर। ये दूसरा मकान ये वाला है, इसको तकरीबन 130 साल हुए हैं बनाए हुए। ये चेक कर, यहाँ पे आज भी मौसम तावड़ में ख़राब है और थोड़ी थोड़ी सी बारिश हो रही है, फिर मौसम साफ़ हो रहा है। यहाँ की कहावत है ना कि कश्मीर का मौसम लाहौर का फैशन। ये चेक कर लें, ये लकड़ी की छत, ये बहुत ही पुराने घर हैं यहाँ पे। ये मैं भी दिखाता हूँ, इनकी सीढ़ियाँ चेक करेंगे, अभी बनाई हुई लोगों ने रखी हुई हैं। पुराने मकान है। मैंने कहा आप भाइयों से भी शेयर करता हूँ पुराने मकान किस किस्म के होते हैं हमारे। ये देखें, ये छोटे छोटे से घर है। तो ये चेक करें, यहाँ पे इस जगह में भी 5 से 6 फैमिलियाँ रहती थी, क्योंकि पहले लोग मिलजुल कर रहते थे। हर बंदे के पास मकान नहीं थे, तो जिनके पास मकान होता था वो दूसरी फैमिलियों को भी साथ में रखते थे। ये देखें, यहाँ पे घास भी रखा हुआ है लोगों ने। और ये चूल्हा, ऊपर देखें छत, उस पर भी मिट्टी लगी हुई है, क्योंकि लिपाई वगैरह करते थे पहले, मिट्टी वाला सिस्टम था सारा। ये देखें, अभी मैं जा रहा हूँ बाहर। तो ये देखें, पुरानी चीज़ें भी पड़ी हुई है। चेक करें, यहाँ पे शायद छत लगाया हुआ है, यहाँ पे शहद की मक्खियाँ रखी हुई हैं। तो ये देखें, ये बहुत ही पुराने घर हैं। अभी मैं बाहर निकल रहा हूँ यहाँ से। इनके ऊपर लकड़ी की छत लगी हुई है। मैं दूसरी साइड से भी आपको दिखाता हूँ। आप लोग जब तावड़ में आए ना, तो इस किस्म की चीज़ों को देख के फिर वापस जाया करें, क्योंकि आप लोग ये चीज़ें देखते नहीं हैं। जो हमारे पुराने कल्चर भी काफ़ी सारे हैं, लेकिन वो चीज़ें अभी लोगों ने ख़त्म कर दी हैं। ये देखें, अभी वो सीधी हो गई है लकड़ी। चेक करें,
यही 2 मकान रह गए हैं हमारे गांव में। बादल भी बहुत ज़्यादा आए हुए हैं। कल और परसों मौसम साफ़ था और आज से फिर बारिशें शुरू हुई, ये नया सिलसिला शुरू हुआ है। चेक करें, अभी मैं जा रहा हूँ, मेरे पाँव पे भी लगी हुई है, ये देखें मेरे हाथ पे भी लगी हुई है। चेक करें।